हमारा खीराई बोंडा यहाँ पे बनके तैयार है। ये तमिल का स्पेशल स्नैक है। आप इसे इवनिंग टाइम में चाय के साथ बनाकर खा सकते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। तो आप भी एक बार इस तरीके से अपने घर में खीराई बोंडा ज़रूर बनाइए, खुद भी खाइए, पूरे परिवार को भी खिलाइए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे फासुमा किचन चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए। थैंक यू। तो दोस्तों, हमारे फासुमा किचन चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं तमिल की स्पेशल डिश खीराई बोंडा, जो कि बहुत ही सिंपल स्नैक है। आप इसे इवनिंग टाइम में चाय के साथ बनाकर खा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक आलू, थोड़े से पालक के पत्ते हमने ले लिए हैं साफ़ करके, और ये हमने लिया है एक कांदा कटा हुआ, 3 से 4 हरी मिर्च बारीक कट करके, आधा नींबू का टुकड़ा ले लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया, नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, जीरा, बेसन 1 कटोरी, और ये हमने लिया है कॉर्नफ्लोर, जिससे कि बहुत ही अच्छे से कुरकुरे बनेंगे हमारे जो बोंडे होंगे। और ये हमने लिया है आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। तो चलिए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले तो हमने यहाँ पर पालक के पत्ते ले लिए हैं। इसे हम इस तरीके से उठाकर बारीक कट कर लेते हैं अच्छे से। देखो, इस तरीके से हमने ये कट कर लिया है। तो अब हम सारे पत्तों को इसी तरीके से बारीक कट कर लेते हैं। तो देखिए, इस तरीके से हमने सारी पालक को कट कर लिया है। तो अब हम इसे एक बाउल में उठा लेते हैं। अब हमने यहाँ पर आलू ले लिया है। आलू को हम छील लेंगे, पहले इसके छिलटे निकाल लेते हैं हम। तो देखिए, आलू अब हमारा छिलके रेडी है। तो अब हम इसे इस तरीके से चाकू से इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। बहुत ही अच्छे से पतले से हमें इसके टुकड़े करना है। बोंडे में ही अच्छे से पकना चाहिए, कच्चे ना रह जाए। इस तरीके से हम इसके एकदम छोटे और पतले से टुकड़े कर लेंगे। तो देखिए, इस तरीके से हम सारे आलू को कट कर लेंगे। तो देखिए, अब इस तरीके से हमारा सारा आलू यहाँ पर कट के तैयार है। एक ही आलू हमने लिया है और इसके अच्छे से छोटे से पतले से टुकड़े कर लिए। तो इसे भी अब हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। इसे भी हम बाउल में उठा लेंगे इस तरीके से। बाउल हमने ले लिया है और पालक ले ली है कटी हुई। तो पालक में हम 1 गिलास पानी डालेंगे। पालक को हमें अच्छे से धो लेना है। तो देखिए, पालक को हमने अच्छे से धो लिया है। अब इस तरीके से हम इसका पूरा पानी निकाल कर बाउल में डाल देते हैं। तो इस तरीके से सारी पालक को अच्छे से धो के हम बाउल में डाल देंगे। अब इसी तरीके से हमने आलू ले लिए हैं। आलू को भी हम पानी डाल के धो लेंगे अच्छे से, और धोकर हम इसे पालक के साथ डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे बेसन, जो हमने 1 कटोरी लिया है, और इसके बाद हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर, जिससे कि जो पालक से हमारे जो बोंडे हैं वो थोड़े से नरम हो जाएंगे। इसलिए हमने कॉर्नफ्लोर डाला है। तो इससे कुरकुरे रहेंगे, नरम बिल्कुल भी नहीं होंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। बिल्कुल हमने आधा चम्मच ही इसे लिया है, ज़्यादा नहीं लेना है। और अब इसमें हम डाल देंगे कटी हुई हरी मिर्च, कटा हुआ हरा धनिया, और कांदा 1 कटा हुआ। नींबू भी हम इसमें इस तरीके से निचोड़ लेंगे अच्छा सा। इसमें जो है टेस्ट बहुत ही बढ़िया हो जाएगा नींबू डालने पर। तो हम इसमें आधा नींबू निचोड़ देते हैं। अब इसमें हम डालेंगे जीरा आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर, हरी मिर्च भी हमने डाली है इसलिए आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, जिससे कि ज़्यादा तीखा ना हो बोंडा। और अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर आधा चम्मच, और नमक हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे। पानी हम इसमें अभी ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें पालक होने की वजह से पालक में पानी रहेगा। तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा, तो हमें पता चलेगा कि हमें कितना पानी ऐड करना है। तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं सबसे पहले। तो देखिए, इस तरीके से ये थोड़ा सा गीला हो चुका है। तो थोड़ा सा हमें इसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत है। तो हम इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, और बोंडे बनाने वाले हम डो बना लेते हैं इससे। तो देखिए, बोंडे बनाने के लिए हमने यहाँ पर डो बना लिया है। तो अब इसे हम साइड में रख के बोंडे बनाने का स्टार्ट करते हैं। गैस ऑन कर लिया है। कढ़ाई रखेंगे हम गैस पर, और कढ़ाई को गर्म होने देंगे।
कढ़ाई अब हमारी गर्म हो चुकी है, तो इसमें हम तेल डालेंगे और तेल को गर्म होने देंगे। तो देखिए तेल अब हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो जो हमने यहाँ पर बोंडे का डो बना के रखा था, इस तरीके से हम उठा लेंगे और इस तरीके से हम थोड़ा सा करके एक एक बोंडा तेल में डाल देंगे। तो जितने भी हमारे कढ़ाई में आ सके उतने हम बोंडे इसमें डाल देते हैं। तो अब इन बोंडों को हम अच्छे से तल के निकालेंगे। तो देखिए अब हम बोंडे को पलट देते हैं। एक ओर से ये अच्छे से हमने तल लिया है। जो आलू है इसके अंदर वो पतले थे, तो वो जल्दी से फ्राई हो जाएंगे, इसे पकने में टाइम नहीं लगेगा। तो इस तरीके से हम बोंडों को अच्छे से पलट देते हैं। दूसरी ओर से भी हम इसे अच्छे से इसी तरीके से तल लेंगे। तो देखिए अब हमने अच्छे से बोंडों को दूसरी ओर से भी तल लिया है। तो अब हम इसे तेल से निकाल लेते हैं। ये बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो इसका हम सारा तेल निकाल लेंगे झारे से। इसे अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। बहुत बढ़िया सा ये बन के रेडी है। अब जो हमारा बचा हुआ बैटर है उससे भी हम इसी तरीके से बोंडा बना लेते हैं। तो देखिए अब ये बोंडा भी हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसे भी हम तेल से निकाल लेते हैं। सारा तेल हमने इसका भी निकाल लिया है। गैस हम ऑफ कर देंगे और इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे। तो बिल्कुल हमारे बढ़िया से यहाँ पे किराई बोंडे तमिल स्पेशल डिश बनके रेडी है। तो इसे अब हम सर्व करेंगे। हमारा किराई बोंडा यहाँ पे बनके तैयार है। ये तमिल का स्पेशल स्नैक है। आप इसे इवनिंग टाइम में चाय के साथ बनाकर खा सकते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। तो आप भी एक बार इस तरीके से अपने घर में किराई बोंडा ज़रूर बनाइए, खुद भी खाइए, पूरे परिवार को भी खिलाइए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे फासुमा किचन चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए। थैंक यू।